हेलो दोस्तों, देखिए ये जो बैटरी गाड़ी है उसका टायर है। इसका टायर 375/12 का ये टायर है। देखिए इसको हम बीट जांच लिया है, अभी फिर खोलेगा। बीट टायर वाला मशीन से जांच लिया है। देखो लो बाबू, खोलो। देखिए पीछे वाला पोजीशन नया जो भाई हम लोग दुकान करते हो ना, पीछे वाला जांच के रखना, तब जाकर आगे वाला टालीवार खुलेगा। किधर से खोलना? जो भाल्व है, देखिए ये जो भाल्व है वो भाल्व का पाखे से खुलता है। देखिए भाल्व का पाखे से खुलता है। इधर जांच के रखना, नहीं तो वो उधर से नहीं खुलेगा, टायर का बीट कट जाएगा। तो फिर जो उसका गाड़ी का मालिक है वो फिर गुस्सा आएगा। आराम से खुल जाए, कोई तकलीफ नहीं है। देखिए ये मेरा भांजा है। देखिए ये मेरा भांजा है, ये खोल लेता है। आप क्यों नहीं खोल पाएंगे? आराम से खोल पाएंगे। भाल्व का मुंह थोड़ा भीतर पल देना, फिर बस देखिए ताली भर देके देखो, थोड़ा टेक देना, बस खुल गया। अब हवा देना है, हवा दे के चेक करना है। देखिए चेक कर रहा है। बस थाम लिया। एक खड़ी रखना, उधर में दाग दे देना, बस। खोल दो, हवा खोल दो। अरे भाई हिम्मत मत हारना, कोई माँ का पेट से सीख के नहीं आया है। आराम से दुकान खोल पाओगे। और ये ताली भर करा है, देखिए एक, देखिए बढ़िया से देख लिए। एक ये सीधा वाला है, ये करीब 1 फुट का पखापुकी होगा टाली भर का लंबा। एक ऐसा करा है, एक देखिए ऐसा थोड़ा बांका करा है। इसी से ज़्यादा खुलता है, फिटिंग होता है। इससे जो हमने मार के जो जाके ये रख देते हैं, बस इससे रख देते हैं। ये वाला टाली बार से रख देते हैं, इससे खोलते हैं, इससे भी फिटिंग करते हैं। देखिए बढ़िया से घिस देना। घैसा ढीला होगा तो पेंच नहीं थामेगा, उड़ जाएगा। घैसा बढ़िया होगा तो पेंच थाम लेगा। देखिए बढ़िया से हो गया भाई। बस ये वाला मानना चाहिए। ओमिनी का जो सोल्यूशन आता है
वो ओमनी का सोल्यूशन मारिए। ज़्यादा मत देना यार, कि कम भी जा मत देना यार। जैसे देखिए उसमें लगा के जो गोटा हो जाना है बस। ये भी ज़्यादा हो गया है। बस इसको सूखने दीजिए, जितना सूखेगा उतना पेंच अच्छा बढ़िया थामेगा। बस सूखने दीजिए, सूख जाने के बाद आए आराम से बढ़ जाएगा पेंच। जो गाड़ी वाला भाई सब भी है, टोटो वाला, अपने 2 टाली भर के लीजिए, आराम से भी पेंच मार सकते हैं, कोई तकलीफ नहीं है। देखिए वो सूख गया है, अब पेंच माराएगा। बस उससे थोड़ा घिस देना यार। देखिए ट्यूब कैसा फिटिंग करा जाता है। देखिए निकाला था उस तरफ से हम दिखाए थे, फिर फिटिंग किस तरह करा जाता है। देखिए कोई तकलीफ नहीं होगा। काय कांटा कांटा निकाल। देखिए कांटा जो है ना भाई, पेंच मार के ट्यूब डाले हैं। देखिए इसी से थोड़ा चेक कर देना, कांटा होगा तो वही साइड में होगा, दूसरा साइड में नहीं होगा। बस थोड़ा हाथ मार दे बाबू, बस घुमा के भी देख लेना। नहीं है वो मैं देख लिया था यार। बस ट्यूब फिटिंग कर। देखिए किस तरह ट्यूब फिटिंग किया जाता है। देखिए ये देखिए 2 टाली भर लगा के जाग के रखना। उसका जो होल्ड है, ये देखिए होल्ड है, ये वाला जो होल्ड है। बस ट्यूब लगा, देखिए बस उधर से टाली बार निकाल लेना, आराम से उठ जाएगा। देखिए किस तरह से उठाया जाता है। देखिए उठ गया ना, आराम से घुस गया, कोई तकलीफ नहीं होगा। देखिए ट्यूब फिटिंग हो गया। बस अभी देखिए हम लोग इस तरफ से खोले थे, आप उस तरफ से फिटिंग करके लाएंगे। इस तरफ से फिटिंग मत करना यार, भाल्व कट जाएगा। बस उधर से पैर से जाग के रखिए इधर। बस देखिए उधर पूरा जाग के रखना यार। उधर यदि टेक के रहेगा तो इधर टायर नहीं फिटिंग होगा, टायर कट जाएगा। देखिए ये बस हो गया, अब इसको हवा देना है। हवा इसमें वो बोल के गया गाड़ी वाला जो 60 रखने के लिए, आप लोग का जो जैसा बोलेगा 60 70 जो जैसा बोलता है हम लोग को वैसे हवा देता है। वो बोल के गया था मेरे को, जो 60 भैया मेरा रखना। बस ये बीट भी बढ़ गया। ये ट्यूबलेस टायर था, इसको ट्यूब डाल दिया है। दे 45 और थोड़ा दे।
बस रन दे। देखिए 60 से तो 65 हो गया, बस वो चलेगा, कोई बात नहीं। देखिए भाई, मेरा चैनल को सब्सक्राइब और लाइक दूसरा पास शेयर कीजिए। आप बहुत मेहनत से भाई वीडियो बनाते हैं भाई, लाइक हम लोग कुछ नहीं मांगते हैं, लाइक सब्सक्राइब मांगते हैं, बस कर दीजिए। ये कितना मेहनत से बनाते हैं ना भाई। आप भी काम करके सीखेंगे तो दूसरा भी सीख पाएगा। मेरा भला हुआ है, आपका भी भला हुआ है, दूसरा का भला होने दीजिए।